भाई ये देख 500 रुपये पापा के जेब से निकाले। अगर पापा पूछे ना किसने निकाला तो तुम अपना नाम ले लेना, हम अपना नाम ले लेंगे। पापा कंफ्यूज हो जाएंगे, पता ही नहीं चलेगा किसने निकाला। फिर 250-250 रुपये बांट लेंगे। हाँ भाई तो हो गए दोनों लोग। अरे पापा मेरे जेब में 500 रुपया था, किसने निकाला? मैंने निकाला। हाँ पापा इसी ने निकाला है। फंस गया है इसको।